70% लोग खांसी के लिए घरेलू नुस्खे क्यों पसंद करते हैं? सबसे पहले शहद और गर्म पानी। 1 चम्मच शहद गर्म पानी में मिलाएं और धीरे धीरे पिएं। ये तो नेचर का कफ सिरप है। कुछ स्पाइसी चाहिए? हल्दी वाला दूध है आपका साथी। बस आधा चम्मच हल्दी गर्म दूध में मिलाएं और सोने से पहले पी लें। पुराने जमाने का ज्ञान आजकल की परेशानियों के लिए। अदरक की चाय है बचाव में। थोड़े से ताजे अदरक के टुकड़ों को पानी में उबालें, छान लें, शहद मिलाएं और घूंट घूंट पीते रहें। ये तो आपके गले के लिए गर्मजोशी वाली झप्पी है। लेकिन रुकिए, भाप लेना तो मत भूलिएगा। पानी उबालें, एक कटोरे में डालें और अपने सिर पर तौलिया रखकर ऊपर झुक जाएं। गहरी सांस लें और आराम महसूस करें। याद रखें, ये नुस्खे बहुत अच्छे हैं, लेकिन अगर आपकी खांसी बनी रहती है तो डॉक्टर के पास जाने का समय आ गया है। स्वस्थ रहें और आसानी से सांस लें।